इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है मौसम को लेकर। आज के मौसम को लेकर आईएमडी ने जारी कर दिया है अलर्ट। आज कई राज्यों में बारिश होने की संभावना है। पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़ और दिल्ली में आज गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है। बारिश को लेकर अलर्ट जारी कर दिया गया है। वहीं राजस्थान में भी आज कई जगहों पर बारिश होने की संभावना है। बारिश का येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है, यानी यहाँ पर भी कई जगहों पर आज गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है। वहीं ओडिशा में आज घना कोहरा छाए रहने की संभावना है। कोहरे का येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है। वहीं तटीय कर्नाटक में गर्म और उमस भरे मौसम की चेतावनी जारी कर दी गई है। गर्मी को लेकर अलर्ट जारी कर दिया गया है। अंडमान और निकोबार की बात करें तो यहाँ पर भी आज गरज चमक के साथ बारिश होने की संभावना है। बारिश का येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है। हिमाचल प्रदेश में 18 फरवरी को कई जगहों पर बारिश और बर्फबारी की संभावना है। वहीं उत्तराखंड में भी 18 और 19 फरवरी को कई जगहों पर बारिश और बर्फबारी होने की संभावना है। वहीं 18 फरवरी को पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़ और राजस्थान में भी गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है। मध्य प्रदेश में भी कई इलाकों में आंधी और बिजली गिरने की संभावना है 18 फरवरी को। वहीं अंडमान और निकोबार में भी कई जगहों पर हल्की बारिश होने की संभावना है। किसान तक, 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 खाना है तो उगाना है, खाना है तो उगाना है, किसान तक, खाना है तो उगाना है। किसान तक, खाना है तो उगाना है।